3 गजब की जानकारी है जिन्हें सुनकर आपका भी दिमाग हिल जाएगा, जिसमें लास्ट वाली सुनकर तो आपके होश उड़ जाएंगे। Oh my God! फैक्ट नंबर 1, तोते की 400 प्रजातियों में से केवल ककापोई एक ऐसा तोता है जो उड़ नहीं सकता है। इसे उल्लू तोता भी कहा जाता है, जो कि न्यूजीलैंड में पाया जाता है। फैक्ट नंबर 2, सड़क सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए सैमसंग ने एक गजब का आविष्कार किया है। इसने एक ऐसा ट्रक बनाया है जिसमें पीछे की तरफ एक डिस्प्ले लगी हुई होती है, आगे से आने वाले साधनों को देख सकते हैं। फैक्ट नंबर 3, क्या कभी आपने किसी को चींटियों को भूनकर खाते हुए देखा है? जी हाँ, कोलंबिया में ऐसा ही होता है, चींटियों को भूनकर ही खाया जाता है।